क्या आप जानते हैं ये है दुनिया का सबसे बड़ा विमान एयरबस जो एक छोटे से मॉडल एयरपोर्ट पर उतर रहा है। लेकिन जब दुनिया में इतने बड़े बड़े असली एयरपोर्ट मौजूद है तो इन एयरपोर्ट के मॉडल को क्यों बनाया जाता है और इन नकली एयरपोर्ट की कीमत सुनकर आपके होश उड़ जाएंगे। चलिए जानते हैं। दोस्तों, इस तरह के एयरपोर्ट को मिनिएचर एयरपोर्ट कहा जाता है, जहाँ एक प्लेन को आर्टिफिशियल तरीके से उड़ते हुए और लैंडिंग करते हुए दिखाया जाता है। जब प्लेन उड़ता है तो वो आसमान में एक पर्दे के पीछे जाकर गायब हो जाता है और जब प्लेन लैंडिंग करता है तो उसी पर्दे के पीछे से बाहर निकलता है। और तो और इसमें पीछे से प्लेन की गड़गड़ाहट की आवाज भी आती रहती है। वहीं दुनिया का सबसे बड़ा मॉडल एयरपोर्ट हैम्बर्ग का मिनिएचर वंडरलैंड है। इसको बनाने में 33 करोड़ रुपए से ज्यादा का खर्चा है और इन एयरपोर्ट को सिर्फ इसलिए बनाया जाता है कि लोग प्लेन को उड़ता हुआ और लैंड करता हुआ देखकर अपना मनोरंजन कर सके।